ऐसा कि एक कुत्ता बहुत ज्यादा भूखा होता है और ये घूमते घूमते चिकन के दुकान के पास चला जाता है। वहाँ पर एक चिकन गिरा हुआ होता है, उसके अंदर बहुत ज्यादा मांस भी होता है। ये देख करके कुत्ता बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और उस मांस को अपने मुंह के अंदर उठा करके कई अच्छे जगह ढूंढने चले जाते हैं। तब उसको दिखता है एक पेड़, वो अच्छे जगह लगता है। वहाँ पे बैठ करके ये सारे मांस को खा लेते हैं और खाने के बाद लास्ट में इसको बचते है हड्डी, लेकिन ये हड्डी को भी नहीं छोड़ना चाहता था और इसे प्यास भी बहुत तेज लगा हुआ था। उससे पहले बता दूं, अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छा लगता है तो मैं कोई भी कसम नहीं देते, बस आप वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए क्योंकि मेहनत बहुत लगता है वीडियो बनाने में। उसके बाद कुत्ता चले जाते हैं एक फूल के पास और वहाँ पे नीचे देखते हैं झाँक करके तो उसको परछाई दिख रहा था अपने, लेकिन कुत्ते को लग रहा था ये दूसरे कुत्ते मुंह में हड्डी लिया हुआ था और ये कुत्ते जैसे उसके ऊपर भोंकते हैं तो इसका हड्डी मुंह में से गिर जाता है पानी के अंदर।